महाराष्ट्र में पार्टी विस्तार और मजबूती को लेकर बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब महाराष्ट्र के दौरे पे हैं। और दोस्तों, आने वाला जो विधानसभा चुनाव है उनको भी लेकर चर्चाएं कि बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब और एआईएमआईएम पार्टी के औरंगाबाद के पूर्व सांसद इम्तियाज जलील साहब, एआईएमआईएम पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता जो वारिस पठान साहब भी मौजूद रहे। दोस्तों, पूरी तरह मजबूती के साथ विधानसभा चुनाव लड़ेगी एआईएमआईएम पार्टी। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब ने भी ये सलाह, ये मशवरा किया कि इस बार हम लोगों को कुछ अलग करके दिखाना है महाराष्ट्र।